अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं हमारे यूट्यूब चैनल छोटा नुस्खा। तो दोस्तों, आप सबसे पहले इनको सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ ही में बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि आपके पास सबसे पहले नोटिफिकेशन आए तो आप इस वीडियो को देख सकें। दोस्तों, आजकल देखते हैं बहुत सारे इंसान इस मर्ज का शिकार हो चुके हैं। आजकल बहुत सारे इंसान शिकायत करते हैं कि हमको इनके साथ सोते हैं तो नींद नहीं आती है। दोस्तों, वो बीमारी है खर्राटे। सोने वाला तो सोते ही रह जाता है और उनके साथ सोने वाला परेशान। तो दोस्तों, आज हम आपको एक बहुत ही ज़बरदस्त नुस्खा बताने वाले हैं। तो दोस्तों, आप इनको आजमाइए। 100% इनकी गारंटी लेता हूँ कि ये नुस्खा से आपको आराम हो जाएंगे, सारी परेशानी दिक्कत दूर हो जाएगी। तो दोस्तों, आज हम आपको बता रहे हैं कि वो परेशानी कैसे दूर करें। तो दोस्तों, आपको सबसे पहले एक देसी घी लेना है। देसी घी लेने के बाद आपको उनको थोड़ा सा गर्म करना है। जिस तरह आप देखते हैं कि तेल कैसा होता है, तो इसी तरह देसी घी गर्म करने के बाद आपको वो तेल के तरह हो जाएगा। होने के बाद आप उसको रात को सोते समय दो बूंद आप नाक में डाल लें। दोस्तों, आपको वो घी तेल के तरह गर्म हो जाएगा। गर्म होने के बाद जब आप रात को सोइएगा तो उस वक्त 3 बूंद आपको इस नाक में लेना है और 3 बूंद इस नाक में लेना है। लेने के बाद आप 3 दिन तक ये ट्रिक आजमाइए। तो दोस्तों, आपको बहुत जल्द आसान हो जाए। दोस्तों, आप इनको आजमाइए, फिर विश्वास कीजिए। तो दोस्तों, अगर आप देख रहे हैं हमारे यूट्यूब चैनल तो इसको पहले सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ ही में बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि आपके पास सबसे पहले नोटिफिकेशन आए तो आप इस वीडियो को देख सकें।